हाँ। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। तो ये देखिए फ़िल्टर रिप्लेस आज कर रहे हैं। तकरीबन 4 महीने हो चुके हैं। 4 महीने बाद हमने इसको ओपन किया है। तो सबसे ये पावर ऑफ की, फिर यहाँ से पानी का जो था पावर जो इनपुट जा रहा था वो हमने ऑफ किया। तो अभी ये फ़िल्टर हम खोल चुके हैं, ये आप देख सकते हैं। ये देखिए एक अंदर से इस तरह का आएगा और जो इसमें अंदर पानी है आप ये मुलाहिजा खुद ही करवा सकते हैं। ये फ़िल्टर का हाल अंदर से इस तरह हो जाता है, ये चीज़। तो अब हम दूसरा फ़िल्टर खोल रहे हैं। तो ये देखिए, अच्छा आपको ये बताना है, ये देखिए ये फ़िल्टर साफ़ होता है इसका। ये फ़िल्टर इतना कचरा नहीं है इसमें, साफ है तकरीबन। तो उसको यार इसके साथ आप बारी है तीसरे फ़िल्टर की। तो ये देखिए भी इसमें से कुछ ऐसा निकलेगा। ये 2 फ़िल्टर कितने गंदे नहीं होते जो सबसे